हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज नुस्खा तैयार करते हैं। जब ज़ुकाम काफ़ी दिन तक रहे या ज़ुकाम होता हो और ज़ुकाम के अंदर गलत खान पान से बलगम बन जाए, वो छाती में जमा हो जाए और खांसी इतनी हो जाए कि वो बलगम निकल नहीं पा रहा हो, चिपक गया हो फेफड़ों में, तो उस बलगम को बाहर निकाले बिना बुखार भी आ जाती है, सर दर्द भी हो जाता है और खांसी रुकती नहीं है। उसके लिए नुस्खा तैयार करते हैं। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलो दोस्तों, उसका तैयार करते हैं। सबसे पहले एक जायफल लेना है, 2 इंच अदरक का टुकड़ा, सौंठ का टुकड़ा, एक पीपर, 4 काली मिर्च और 4 लौंग। दोबारा से बोलता हूँ, एक जायफल, 2 इंच सौंठ का टुकड़ा, एक पीपर, 4 काली मिर्च और 4 लौंग। सबको कूट पीस कर या मिक्सी में बारीक पाउडर बना लें। बारीक पाउडर बनाकर इसको किसी कंटेनर में रखें। एक ही दिन का है ये खुराक, सुबह और शाम 2 टाइम पीनी है। इसको फिर पाउडर को एक पतीले में लें और उसके अंदर 1.5 गिलास पानी चढ़ा दें। पानी उबल के आधा रह जाए तो उस पानी को छान के और कांच के गिलास में सेफ रखें। ध्यान रहे ये फ्रिज में नहीं रखना है, ढक के रखें। इसमें से आधा, यानी 2 डोज बनानी है, इसमें से आधा सवेरे नाश्ते के 1 घंटा बाद ले लें। मीठा मिलाने की आवश्यकता समझो तो धागे वाली मिश्री से मीठा कर सकते हो। 1 घंटे बाद नाश्ते के बाद ले लें और रात को खाने के बाद 1 घंटे बाद सोते वक्त ले लें। एक और ख्याल रखने की चीज़ है कि काढ़ा लेने के बाद 1 घंटे तक कोई ठंडी चीज़, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, फ्रीज की कोई चीज़ नहीं खानी और खट्टी, इमली, समोसे, कचौरी, पकोड़े वगैरह बाहर का भोजन बिल्कुल नहीं करना। और 17-18 साल से नीचे के बच्चों को नहीं देना। 17-18 साल से नीचे के बच्चों को देना हो तो काली मिर्च नहीं डालना, फिर दे सकते हैं। 4 साल से 18 साल के बच्चों तक आधी मात्रा रहेगी। 4 साल के बच्चों को बल्कि चौथाई मात्रा दो और 2-3 साल के बच्चे हों उनको चौथाई से भी आधा, यानी 1/8, 8वां हिस्सा दें सुबह शाम। 3 दिन दें। 3 दिन से आराम ना लगे, खांसी में रुकावट ना हो, बलगम बाहर ना निकले तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। धन्यवाद।